अस्सलाम वालेकुम। आई एम सनाउल्लाह एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं और आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप तिलावत करना चाहते हैं या नात पढ़ना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि हमारी जो वॉइस है इसके ऊपर इको आ जाए, वो भी वीडियो में, तो बिल्कुल जनाब, हम बात करने वाले हैं काइनमास्टर में एक ऐसी फीचर है, लेकिन छोटी सी ट्रिक है। जब आप इस छोटी सी ट्रिक को फॉलो करोगे तो इंशाल्लाह आपकी जो वीडियो की वॉइस होगी तो इसके ऊपर इको भी आ जाएगा, स्टूडियो वॉइस भी आ जाएगी, बहुत सारे इफ़ेक्ट्स आ जाएंगे। तो आइए मोबाइल की स्क्रीन में मैं आपको दिखाता हूँ कि हम कैसे इन स्टेप्स को फॉलो करते हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो दोस्तों, आप देख सकते हो कि मैंने काइनमास्टर को ओपन किया हुआ है। तो सबसे पहले मैं क्लिक करता हूँ ये प्लस के निशान के ऊपर और यहाँ से मैं 16:9 जो स्क्रीन है इसको ओपन करता हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हो कि मोबाइल की जो काइनमास्टर की जो मेन मेन्यू है वो ओपन हो चुकी है। जो वर्किंग एरिया है, मीडिया के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ मैं पावर डायरेक्टिव के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ से इस फाइल को मैं ओपन करता हूँ। आप देख सकते हो कि ये फ़ाइल मैंने ओपन की है। तो यहाँ मैं आपको ये एक सिंपल वॉइस है जो कि मैंने मोबाइल से रिकॉर्ड की है और फिर इसकी ग्रीन स्क्रीन थी तो मैंने ग्रीन स्क्रीन चेंज करके इस तरह वीडियो बनाई है। लेकिन ये कोई माइक मैंने नहीं लगाया हुआ है। और साथ में आपको ये भी बता दूं कि यहाँ जो वॉइस रिकॉर्ड हो चुका है वो भी इंटरनल मोबाइल की जो माइक है इससे रिकॉर्ड हो चुका है। तो आपको मैं थोड़ा सा प्ले करता हूं और फिर मैं आपको वो ट्रिक भी बताऊंगा कि कैसे हम इसके ऊपर इको डाल सकते हैं, वो भी काइनमास्टर के अंदर। तो लेट्स स्टार्ट। जनाब, आप देख सकते हो कि इसके ऊपर कोई इको या कोई स्टूडियो इफ़ेक्ट्स नहीं डाला हुआ है। तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ आपको इस तरह क्लिक करना है, राइट। ये जो सेलेक्ट हो गया टाइमलाइन जो वीडियो है, और यहाँ से आपको थोड़ा सा नीचे आके ये लिखा है एक्सट्रैक्ट ऑडियो। जब तो आपको एक बार यहाँ क्लिक करो। जब आप यहाँ क्लिक करोगे तो वीडियो की जो वॉइस है वो अलहदा हो जाएगा। जब ये अलहदा हो जाए तो एक बार इस जो वॉइस सेपरेट हो चुकी है इसके ऊपर एक बार क्लिक करो। जब एक बार क्लिक करो एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ लिखा है रिवर्ब। तो इस रिवर्ब के ऊपर क्लिक करें तो यहाँ आपके सामने ये बहुत सारे इफ़ेक्ट्स आपको नज़र आ रहे हैं। यहाँ से आपको जो भी, अगर आप एक नॉर्मल रिकॉर्डर करते हो मिसाल के तौर पे, तो स्टूडियो पे आप सेलेक्ट कर सकते हो। और इस तरह कॉन्सर्ट भी और चर्च की जो इफ़ेक्ट है ये सारे सेलेक्ट करते हो। लेकिन यह भी एक तिलावत है या नात के लिए लोग जो है इस तरह इको रूम वगैरह जो इसको बहुत पसंद करते हैं। तो यहाँ मैं इको रूम के ऊपर क्लिक करता हूँ और आप भी सुनिए इस तिलावत को। अभी आप इस तरह, ये तो नात के लिए या तिलावत के लिए हो गया। अभी आप ये भी कर सकते हो कि मिसाल के तौर पे आप एक वॉइस ओवर करते हो और इसके थोड़ा सा इफ़ेक्ट देना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि वो हम कैसे कर सकते हैं। मीडिया के ऊपर क्लिक कर दिया, यहाँ मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ ये वीडियो मैंने
اوپن کی ہے، رائٹ۔ تو یہاں سے آپ کر سکتے ہو کہ اس کے اوپر تھوڑا سا افیکٹ دو تاکہ تھوڑا سا اچھا لگے۔ اس کو میں ختم ڈیلیٹ کرتا ہوں، اور یہاں سیم اٹ از، یہاں سے اس کو ایکسٹریکٹ کریں اور پھر یہاں اس کے اوپر کلک کریں اور ریور کے اوپر کلک کریں۔ پہلے میں آپ کو اس کو پلے کرتا ہوں کہ یہ کیسے ہوتا ہے۔ اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل، رائٹ۔ اس کا آواز کچھ اس طرح آ رہا ہے۔ اگر اس کو تھوڑا سا افیکٹ دینا چاہتے ہو کہ تھوڑا اچھا لگے تو بالکل یہاں کلک کرو، ریور کے اوپر کلک کرو، یہاں پہ یہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہاں کلک کرو۔ ابھی سنیں۔ السلام علیکم، آئی ایم ثناء اللہ اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈز، آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں، اور آج ہم بات کرنے والے ہیں اگر آپ تلاوت آپ کو یہ ایفیکٹ دے سکتے ہو۔ بہت کمال کا فیچر ہے، آپ خود بھی اپلائی کریں، آپ نعت بھی پڑھ سکتے ہو۔ اگر آپ وائس اوور کرنا چاہتے ہو تو کوئی ہزاروں، تب 10,000 20,000 25,000 کی جو مائک لیتے ہو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ سمپل اگر بویا کا مائک لے سکتے ہو ٹھیک ہے، ورنہ موبائل کا مائک بھی بہت اچھا ہے۔ یہ سارا کا سارا میں موبائل کے مائک سے جو ہے انٹرنل مائک سے میں نے ریکارڈ کیا ہوا ہے، تو آپ بھی کر سکتے ہو۔ اپنے لیے ایک وائس اوور کا ایک چینل بھی بنا سکتے ہو، اور یہاں پہ ایڈٹ آپ کر سکتے ہو۔ تو اگر آپ کوئی ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اینڈ شیئر کریں۔ بہت شکریہ، اللہ نگہبان۔